ये देखिए दोस्त, ये लहटोरा का पेड़ है। बहुत विशाल पेड़ है और इससे खांसी में या बलगम में बहुत ज़्यादा काम आता है। अगर जिस भाई साहब को है वो कमेंट में ज़रूर बताएं और इसका हम पेड़ बताएंगे कहाँ पे है। ये देखिए बहुत विशाल पेड़ है, इतना मोटा पेड़ है और इसी का नाम है लहटोरा। और ये देखिए बहुत झीन झीन अंगूर की तरह फरा भी है। ठीक है दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताना।